यार इतनी जल्दी सुबह कैसे हो गया। चलो उठता हूँ, लेकिन पहले मैं तारीख देख लेता हूँ। ओह नो, मेरा तो आज बर्थडे है। चलो पापा को बताता हूँ, लेकिन पापा तो सो रहे हैं। पापा उठो। अरे क्या हो गया? अरे पापा आपको पता नहीं है आज मेरा बर्थडे है, मेरे लिए केक वोक मंगाओ ना। अरे टिल्लू के बच्चे, तुझे दिखाई नहीं दे रहा मैं सो रहा हूँ, मुझे सोने दे। लगता है पापा ऐसे नहीं मानेंगे, चलो मम्मी को बुलाता हूँ। अरे पापा देखो कौन आया है। अरे ये क्या, भागो। तो भाई लोग अगर आज मैं टिल्लू के लिए केक नहीं बनाता हूँ तो मेरी बहुत पिटाई होगी, तो आज मैं इन सारे फलों से केक बनाऊंगा। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फलों को काटना है और मिक्सी में पीस लेना है। फिर लाना है गाय का दूध और फिर इस डिब्बे को काट कर इन सभी चीजों को मिक्स करना है। तो अब मैं इस मलाई की मदद से बहुत ही अच्छा वाला केक बनाऊंगा। तो फाइनली केक